आसपास तो पूरा जंगल ही है, कहीं भी घूम सकते हैं। वाटरफॉल नहीं दिखा तो क्या हुआ, जंगल में घूम लेंगे। Hey everyone, we are on another short ride. Here's my friend. He has also joined me now. इस बार मैं अकेले राइड नहीं कर रहा हूँ। एंड ऐसा कुछ खास प्लान नहीं था आज कि कहीं राइड पे जाने का। कल अचानक से प्लान बना रात को और आज निकल रहे हैं। वैसे कहीं ज़्यादा दूर नहीं जा रहे, पास में ही जा रहे। आई होप अभी कैमरा एंगल सही होगा। लास्ट टाइम सामान ज़्यादा नीचे नहीं होगा, लास्ट टाइम थोड़ा नीचे हो गया था। We are heading towards the waterfall, जो नागपुर से कुछ 35 या 37 किलोमीटर दूर है, ज्यादा नहीं है, पास में ही चल। I love this घाट रोड, कितना अच्छा लगता है घाट जैसे रोड पे चलाने में। पहाड़ी के अराउंड घूमना मस्त। मैं जस्ट अभी पहुंच गया हूँ वाटरफॉल के पास, लेकिन पूरा सुनसान है और बाइक भी पार्क कर ली है। तो मैं अभी वाटरफॉल के ऊपर हूँ शायद, देखते हैं अभी नीचे कैसे जाना है। शायद से यहाँ से रास्ता है, लेकिन वो भी बहुत स्टीफ है, थोड़ा संभल के जाना पड़ेगा। अभी पूरा अच्छे से वाटरफॉल नहीं हो रहा है क्योंकि बारिश नहीं आई है, जस्ट अभी मानसून शुरू हुआ है, लेकिन ये प्रॉपर बारिश में आने वाली जगह है। तो अभी ऊपर आ गया हूँ क्योंकि अनफॉर्चुनेटली वाटरफॉल तो दिखा नहीं, थोड़ा लेट आना था और मिड अगस्त में आना था। कोई नहीं, अभी उस साइड जाके देखते हैं। आसपास तो पूरा जंगल ही है, कहीं भी घूम सकते हैं। वाटरफॉल नहीं दिखा तो क्या हुआ, जंगल में घूम लेंगे। अभी वहाँ तक जाके आए थे और ये पूरा अभी सूखा है क्योंकि समर था, इसलिए इतना अंदर तक जाने मिला। तो अभी बस यहाँ से अभी निकल रहे हैं। अभी एक सामने में एक लेक मिला था पहले आते वक्त, वहाँ पे देख के आ जाएंगे वो लेक को।
तो अभी वाटरफॉल तो देखने नहीं मिला, कोई बात नहीं, लेकिन अभी आते वक्त एक लेक मिला था, वो लेक के पास जाके देखते हैं तो कैसा है। अभी रास्ते में से तो जा सकते हैं, कहीं अगर उल्टा घूम के जाना पड़ा रहता आगे में हो गया तो शायद नहीं जाते। और बाइक मस्त है कि न्यूट्रल में रख दिया है क्योंकि डाउन हिल है, डाउन हिल में बाइक चालू करने का कोई मतलब नहीं, फालतू का पेट्रोल जाता है। मस्त है कि न्यूट्रल में चलने दो। वाटरफॉल से आते हैं तो ये कोई तो भी लेफ्ट में लेक तो दिख रहा है। ये रहा लेक। अच्छा लेक है, पूरा अंदर तक गाड़ी आ सकती है। अरे तो मस्त जगह, अच्छी जगह। अभी लेक के पास पहुंच गया हूँ मैं। ये लेक थोड़ा बहुत दिल भी जैसा ही तो। ओके, सो नाउ लीविंग द प्लेस। अच्छी प्लेस थी देखमा विलेज के बाद। चलो चलते।